बैक टू माय यूट्यूब चैनल ट्रूली ट्विस्टेड। मैं हूँ श्रुति एंड आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं एकदम मस्त हूँ। सो गाइज ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है, लेकिन ये वीडियो में जाने से पहले मैं आप सबको बता देना चाहूँ कि अगर आप सब मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे वीडियो अगर आप सबको पसंद आता है तो जरूर से लाइक कर लीजिएगा, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। वैसे मेरे इंटरनल एग्जाम स्टार्ट होने वाली हैं तो मेरे पास उतना टाइम नहीं हो पाएगा कि मैं सुबह शाम 2 वीडियो डाल सकूं। सो अब थोड़ा टाइम में चेंजेस हो रहा है, तो आप सबको दिन में एक ही वीडियो मिलेगा जो कि शाम में मिलेगा। सो आई होप आप सब कोऑपरेट करेंगे एंड वैसा ही प्यार मुझे देते रहेंगे जैसे अब तक आप सबने देते आया है। तो चलिए जल्दी से जाके ये वीडियो देखते हैं। जो वीडियो है ट्रेन हॉर्न प्रैंक है, शायद ऐसा कुछ। यस, अपडेट वायरल ट्रेन हॉर्न प्रैंक 2021। तो चलिए पब्लिक रिएक्शन देखते हैं इस चीज में और ये कैसा प्रैंक है। आई होप आप सबको मजा आए। सो गाइस लेट्स बिगिन द वीडियो। No. ये वीडियो काफी मजेदार थी। मतलब जिस तरीके से इन्होंने प्रैंक किया है ये ट्रेन हॉर्न वाला, मतलब लाजवाब था। एंड मुझे सेकेंडली लगा कि जो सेकंड वाले जो अंकल थे जो फोन पे बात कर रहे थे, मुझे सडनली एट अ पॉइंट ऐसा लगा कि उनका फोन ही गिर गया लेकिन नहीं, उनका फोन नहीं गिरा था। वो ट्रैक से ऐसे जल्दी से हड़बड़ से वो साइड हट गया था तो उनका चप्पल खुल गया एंड खूब सारी चप्पल वाली पिटाई हुई है लेकिन सही बात है, ऐसा प्रैंक करने जाएंगे तो पिटाई तो होगी और कुटाई भी अच्छे से होगी। जनरली पता नहीं लोग कैसे मान भी जाते हैं कैमरा देख के कि हाँ ये प्रैंक था, इट्स ओके, कोई नहीं। लेकिन बहुत सारी जगह ऐसा भी होता है कि खूब सारा मार और कुटाई भी खा लेना पड़ता है। जैसे कि पहले वो अंकल ने चप्पल खोल के लगा ही दिया 2-3
आई होप आप सबको भी खूब सारा मजा आया होगा एंड खूब सारा हंसी मैं ला पाई होंगी आप सबके चेहरों पे। सो अगर आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। अगर आप सब मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आप सबको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहे। एंड ये वीडियो का ओरिजिनल लिंक आप सबको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, साथ ही मेरा इंस्टाग्राम आईडी भी, तो मुझे इंस्टाग्राम में जाकर फॉलो करना ना भूलें। मिलते हैं आप सबसे अगला वीडियो में, टिल देन टेक केयर एंड बाय।